वालेकुम क्लास, कितने पार्टिसिपेंट्स हैं? 68 पार्टिसिपेंट्स. ओके, वी आर गोइंग टू स्टार्ट क्लास ऑन योर असाइन टॉपिक सोशल डिटर्मिनेंट्स ऑफ रिप्रोडक्टिव हेल्थ. यू कैन लीव योर एकेडमिक क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स. At the end of this class, the student will be able to understand various terminologies related to reproductive and sexual health, will describe social determinants of sexual and reproductive health, and would be able to identify specific sexual and reproductive health needs of certain population, including both men and women, will be able to identify health concerns and disparities of individual patients, and also will be discussed reproductive health promotion and prevention strategies as per our resource setup and propose suggestions related to sexual health. Okay, let's begin. Let's break the silence and open up the academic discussion. My question to you is, what do you understand by these terms, social determinants of health, reproductive health, and sexual health? This is a very good strategy to memorize things for a longer time to first assess your baseline knowledge. So by this activity, we will check your baseline knowledge about the given topic. Please share your comments, your brief comments regarding social determinants of health. What do you understand by social determinants of health? What do you understand by reproductive health and sexual health as well? Please comment in the chat box. ठीक है, द एस्पेक्ट्स ऑफ सोसाइटी विच अफेक्ट रिप्रोडक्टिव हेल्थ, वेरी गुड. दिस इज योर अंडरस्टैंडिंग रिगार्डिंग सोशल डिटर्मिनेंट्स. एंड व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय रिप्रोडक्टिव हेल्थ इटसेल्फ? व्हाट इज रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड व्हाट इज सेक्सुअल हेल्थ? रिप्लाई फास्ट सो दैट वी कंटिन्यू. नो मोर कमेंट्स. चले, वी कैन गो फॉरवर्ड. Yes, by means of social determinants, these are the conditions in which people born, grow, live, work, and age. So you can see it's a very holistic approach to discuss about social determinants. It covers all aspects of life when the person is born till old age. What are the circumstances of living, work, relationships, etc. So we can summarize in the next slide. It consists of economic stability, employment, income, neighborhood and physical environment, education, food availability, community and social context, peers, neighbors, family, relatives, and healthcare system overall. So if you have to assess social determinants very quickly, you can use the following screen. This is the screen to assess social determinants of health of a person. You can generally ask about the food resources. In the last 12 months, did you ever eat less than you felt you should because there was not enough money for food? Okay, these are the questions to assess the general social determinants. You can ask about the utility, housing, childcare, and so. So finally, reproductive health is a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. This definition till yet is the definition of health by WHO. Health is also a complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease. In the extension, it fully represents the reproductive health. Absence of disease in all matters relating to reproductive system and to its functions and processes at all stages of life. The stage of life starts from birth and will progress up to elderly and death. So this is a very comprehensive state of health, reproductive health. It's not just a childbearing age. It's not just a reproductive age. It's not just about pregnancy or maternity or like that.
social determinants affecting reproductive health, specifically race, ethnicity, language, health beliefs, family relationships, beliefs about sexuality, gender role expectations, religious beliefs and practices. And I think at the level of fourth year, you can acknowledge how cultural aspects, how educational level, and how family relationships reflect on one's healthcare practices, on one's healthcare beliefs. So these are all specifically related to reproductive health as well. What is sexual health? How does it vary with the reproductive health? Frankly speaking, sexual health comes under reproductive health, but specifically sexual health, sexuality is an innate drive. Regarding human sexuality, it is the way people experience and express themselves sexually. This involves biological, erotic, physical, emotional, social, or spiritual feelings and behaviors. WHO defines sexual health as a state of physical, mental, and social well-being in relation to sexuality. It requires a positive and respectful approach to sexuality and sexual relationship, as well as the possibility of having pleasurable and safe sexual experiences free of coercion, discrimination, and violence. This is very important. Okay, there is the association of sexuality with health is there is a requirement of positive and respectful approach, a approach that promotes safe sexual experiences free of coercion, discrimination, and violence. If health is catered, then you can estimate ke how the crime rate can fall down. So sexual health and reproductive health is not merely a personal issue or cultural issue. It's specifically a public health issue. So this is the activity for you. This is a BCQ. I would like to respond in the chat box. Reproductive health is a human right that encompasses which of the following? Please respond in the chat box immediately. What do you think? Reproductive health most likely encompasses which of the following? A, B, C, or D? Yes, you are right. This is D. This is D. Very right. Here is the answer. Encompasses, according to WHO, the ability to reproduce, control reproduction. Here comes the contraception and family planning, ability to go through pregnancy and childbirth safely with successful maternal and infant survival and outcomes, obtain information about and access to safe, effective, and affordable methods of family planning, have a satisfying, safe sex life, free from fears of pregnancy and disease, minimize gynecological disease and risk throughout all stages of life. This is all catered by reproductive health, should be catered by reproductive health. Okay. So next activity, please comment in the chat box. Question number two, what are reproductive health indicators? What do you think, which of the following most likely represent reproductive health status? And the third one is, do you think reproductive health is an important part of general health? Yes or no? Please comment. Okay, number two ka answer majority is giving different answers. Okay, number two ka right answer is D. And how it is D? Because we have to see the reproductive health indicators, ke whether our population is reproductively healthy or not. So fertility rate to means to theek hai na, fertility to ho rahi hai. But fertility ka impact kitna hai, how maternal health or childhood pe se ye nahi samajh aa raha. Fertility rate zyada hai means ki family planning nahi hai, contraceptives nahi hai use mein, to that is not the answer. Population growth rate, it's general term. Usme bhi wohi hai, growth overall aap dekh rahe hain.
मैटरनल और इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट इंडिकेट्स रिप्रोडक्टिव हेल्थ इश्यूज, ठीक है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ को नहीं इंडिकेट कर रहे, तो करेक्ट आंसर इज मैटरनल और इन्फेंट सर्वाइवल रेट, दैट इंडिकेट्स एक्चुअली द रिप्रोडक्टिव हेल्थ. अच्छा, क्वेश्चन नंबर टू, रिप्रोडक्टिव हेल्थ एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ जनरल हेल्थ. इज रिप्रोडक्टिव हेल्थ एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ जनरल हेल्थ? बिल्कुल, यस, डेफिनेटली रिप्रोडक्टिव हेल्थ इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ जनरल हेल्थ. ठीक है, व्हाई? इफ वी सी द एस्टिमेट ऑफ मेल एंड फीमेल प्रेवलेंस, ओवरऑल पॉपुलेशन रेट ऑफ मेल एंड फीमेल, फीमेल इज ऑलमोस्ट 48.6% ऑफ द ओवरऑल पाकिस्तानी पॉपुलेशन. इफ वी टॉक अबाउट जनरल स्पेसिफिकली पाकिस्तानी पॉपुलेशन, फीमेल का रेट इज वेरी इक्वेटेबल टू मेल, एंड the reproductive health conditions are the major cause of mortality and morbidity in females, and if a mother is not well, if mother is not healthy, so the coming population, the young generation will be deprived, will be neglected, overall society will be deprived. So hence reproductive health is very important part. It's basically a human right. It's basically a human right to be reproductively healthy, to avail reproductive health decisions, to have freedom in reproduction and choosing reproductive control as well. They desire to do so. Okay. Here is a slide for you. Take a second. This slide is showing the all stages of life. I would like you to comment, just general comments about seeing this image. What do you want to reflect as per our topic? Please give fast comments. Stages of life or reproductive health, anything. What do you contemplating by this picture? Life cycle, life stages, it's already documented. I want something intellectual, what conceptual wise. You have already gone through the personality development and early stages of life in your early undergraduate years in the behavioral sciences curriculum. So I would like to have a comment like this. I would like to have a comment like Erikson stage or Freud psychosexual stage, something like that. No comment like that. Achha, first of all, the main thing that I would like to point out, both female and male, there are particular issues. See, reproductive health doesn't mean only female reproductive health issues, pregnancy, lactation, and all that. Reproductive health of males is also equally important. They have their issues. We have to sort out. They have the right to avail best reproductive health resources for them, best guideline, best education for them, best awareness plans. So far. If you are thinking that reproductive health is only related to females or women, so that is not the right concept. Reproductive health is equally important for both genders. Both have issues, both have their importance to pursue reproductive cycle, to pursue reproductive health. This is one thing. And another thing is, as you can see, reproductive health is not only associated with the reproductive or childbearing age. It starts from the birth and will continue till all stages of life. If you recall the previous learned lessons like Erikson's psychosocial theory of development, which consisted of eight successful stages that starts from the childbirth, that stage. That is toddler or childbirth ki stage, then preschooler, schooler. So in every stage, the person learns something. The person learns some virtue, trust, individuality, autonomy,
इंटीमेसी, इंडस्ट्री, इंटीग्रिटी, ठीक है. तो एवरी स्टेज गिव्स अ लेसन, एवरी स्टेज इंस्टॉल सम वर्च्यू इनसाइड. सो इफ ऑल स्टेजेस आर गोइंग स्मूथली, द पर्सन हैज बेटर रिप्रोडक्टिव हेल्थ, द पर्सन हैज बेटर रिप्रोडक्टिव हेल्थ. इफ यू रिकॉल अबाउट साइकोसेक्सुअल थ्योरी ऑफ फ्रॉइड, इट सेज सेक्सुअल ड्राइव इज इननेट, but the focus of sexual interest changes from stage to stage. At birth it is only related to the oral focus hota hai, ke means child gets satisfaction and gratification by feed, by oral, by crying, by doing this, by just oral focus hota hai. And then with time, at the age of puberty, the focus shift to the genitalia. So child learns from the environment, child learns from the parents, child learn from the parent the gender roles, child learn from the society ki what the society expects from being a boy, being a girl. So these all matters on the resources, the nutrition, the schooling, the education and the occupational availabilities, these all cater the sexual health and reproductive health. Okay, the four main components of sexuality. Here we go quickly with the terms and terminologies related to sexual and reproductive health. The four main components of sexuality are sensuality, intimacy and relationship, gender and sexual identity, and sexual health. I would like to clear one thing here. The reproductive health and sexuality is a very sensitive issue. And as I have already mentioned, ke people take it as a personal issue or a religious issue, but it's specifically it's a public health issue. ठीक है, if you don't cater reproductive health of a society, so there is a decline in overall health and the upcoming population health. So it's specifically a public health issue, and being a coming or future health professionals, you have to be a vocal one. You have such a confident to elicit at least such issues. So to elicit issues, first you have to understand the terms and conditions related to reproductive health, understanding of the concept, and with understanding you can develop confidence when you approach your patients. So this is very important issue, and you don't feel ashamed about it. This is a health issue, and you have to give respect to it and develop concepts to and confidence to at least elicit those issues. So these are the four main components of sexuality that we will discuss in the next slide, and these are specifically affected by these social determinants. People have different values, people have different beliefs about reproductive and sexual health. And if you want to give suggestion and if you want to recommend something regarding to their reproductive health, you have to elicit first their values and beliefs, their cultural expectations, their all shape the reproductive health of a person. So what is sex? Difference between sex and gender, briefly, if I would say, sex is the biological thing, the chromosomal attainment, XS or XY. So if XS, it is a female sex hai, and if XY, it's a male. So means it's biological or chromosomal makeup of a person, this is sex. And what is gender? And indicators kya kya hai, iske chromosomes hai, hormones hai, reproductive organs hai, theek hai? These are the indicators or specific characteristics of a sex. Gender means ke society role. Society, what society bestows to that person, theek hai na? What are the specific roles of a society to boy, to girl, theek hai? So that specific role, jaise idhar hamare Asia mein kya hota hai, female ko kya hota hai, homemaker hoti hai. So that gender role is mostly specific to the female. Breadwinner, who is the breadwinner? Males are usually the breadwinner. So is tarah ka gender role jo hai, it's the what society what role society given to the specific sex or specific
अदरवाइज सेक्स एंड जेंडर कैन बी यूज्ड इंटरचेंजेबली. यू कैन इवन एक्सपीरियंस डेट के इन द परफॉर्मेंस और डिफरेंट सर्वे फॉर्म दे कैन बी यूज्ड इंटरचेंजेबली. ठीक है, जेंडर की फर्दर हम स्पेसिफाई करेंगे विद जेंडर आइडेंटिटी, जेंडर एक्सप्रेशन एंड जेंडर रोल. ओके, दिस इज अबाउट सेक्शुअल ओरिएंटेशन. सेक्शुअल ओरिएंटेशन मीन्स के यूजुअली इट कम्स विद द स्टेज एट 3-4 ईयर ऑफ एज. द चाइल्ड आइडेंटिफाई वन सेल्फ एज अ गर्ल और एज अ बॉय. तो डेट इज समथिंग अबाउट सेक्स के मीन्स इट्स the चाइल्ड हैज अटेंड द जेंडर आइडेंटिटी. बट सेक्शुअल ओरिएंटेशन इज वॉट इट्स स्पेसिफिकली अटेंड एट द प्यूबर्टी. द रोमांटिक एंड सेक्शुअल अट्रैक्शन टू पीपल. ठीक है, जो जेंडर्स की तरफ जो है इसमें फिर वो होता है कि बाइसेक्सुअल, हेटरोसेक्सुअल, होमोसेक्सुअल. ठीक है, सेम सेक्स की तरफ है तो डेट इज होमोसेक्सुअल. अदर इज डिफरेंट जेंडर डेट इज होमो हेटरोसेक्सुअल एंड बोथ डेट इज बाइसेक्सुअल. In abroad, in European countries, everyone has the liberty to live with comfort, with their own sexual priorities. So that is not a disorder. So previously it was being taken as a disorder, homosexuality or bisexuality. But nowadays it's not a disorder, it's a personal preference. But if it happened secondary to other conditions, means koi head trauma hua, head injury hui, koi psychotic disorder ho gaya, so that is something different. But from the earlier time, if the patient developed such orientation, that is person's own choice, not a disorder. Okay. Now here comes gender identity, gender expression, gender role and transgender. Okay, gender identity क्या है? इस disorder भी होता है gender identity disorder. So gender identity क्या है? Patient is availed biological sex, means के the person is female or male. But being a female, the person is not satisfied with the available role. Available society role, yeah, person is not satisfied with the duties and roles given by the society being a female. So that is gender discrimination. It means the patient is in discomfort. Patient is not compatible with the assigned role and the granted sex. So gender identity refers to one's sense of oneself as a male. It means if a person is biologically male, so the person is compatible with the male role. So that is gender identity. Patient is the person is available to adopt the gender role of a male. So that is gender identity. It could be male, it could be female, or a transgender. Okay, when ambiguous identity, when the sex and gender identity may ambiguity hoti, that is transgender. जेंडर एक्सप्रेशन क्या होता है? ईच ऑफ अस, इट्स अ बिहेवियर के हाउ यू एक्सप्रेस वन सेल्फ. ठीक है, सेक्स मेल है. ठीक है, देन जो सोसाइटी का रोल है वो भी आप मेल अडॉप्ट कर रहे हैं, बट योर स्टाइल इज समथिंग लाइक फेमिनाइन और मैस्कुलाइन. ठीक है, ये वेरी कर सकता है, इट्स डिपेंड्स ऑन योर ओन चॉइस. तो हेयर स्टाइल हो गया, उसमें क्लोदिंग हो गई, और आजकल का ट्रेंड तो देख ही रहे हैं कि अब इतना इनडिस्क्रिमिनेशन डेवेलप हो जाता है, तो वो अपनी चॉइस होती है कि आप अपने जेंडर को एक्सप्रेस कैसे कर रहे हैं. ठीक है, इट्स योर ओन चॉइस. स्पीच, हाउ यू बिहेव, मूवमेंट्स, बॉडी पोस्चर. ठीक है, फेशियल एक्सप्रेशन, ये सारी चीजें जेंडर एक्सप्रेशन में आती हैं. जेंडर रोल इज अ सेट ऑफ सोसाइटियल दैट हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि सोसाइटी रोल कैसा है, क्या एक्सेप्टेबल है आपके सोसाइटी में, आपके कल्चर में. ठीक है, किस तरह की ड्रेसिंग, किस तरह का रोल, तो वो सारी चीजें जो है वो इधर होगी. जैसे डिस्कस भी होता है कि गर्ल्स आर नॉट टू गो टू यूनिवर्सिटी, और girls should not avail higher education, only boys can avail higher education because boys have to work. इस तरह की चीजें ये अपनी जो है वो cultural norms होती हैं, जो कि culture to culture vary करती हैं और gender role में आती हैं. Transgender, a gender identity in which a person's inner sense of their gender doesn't correspond to their assigned biological sex.
ठीक है, इन चीजों को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज इफ अ पर्सन, ठीक है, इफ अ पर्सन इज सो मच रिस्ट्रेंड, ठीक है, बीइंग अ फीमेल, इफ पर्सन हैज रिस्ट्रिक्टेड रिसोर्सेज, रिस्ट्रिक्टेड अपॉर्चुनिटीज, तो डेट क्रिएट ट्रॉमा, डेट में इवन चेंज द विल टू बी अ फीमेल. तो फिर इस तरह से भी हमारे पास पेशेंट आते हैं, दे से कि इतनी रिस्ट्रिक्शन है, इतनी रिस्ट्रिक्शन है, बेटर टू बी अ मेल देन. ठीक, तो इस तरह की चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि सही टाइम पे आप उसको गाइड कर सकें और उस चीज को अंडरस्टैंड कर सकें एटलीस्ट. अच्छा, ग्लोबल रिप्रोडक्टिव हेल्थ इश्यूज आपके ख्याल में, अगर इन चीजों को केटर ना किया जाए, तो क्या-क्या रिप्रोडक्टिव हेल्थ इश्यूज जो हैं वो प्रिवेल करते हैं सोसाइटी में? सोसाइटी वेयर रिप्रोडक्टिव हेल्थ इज नॉट कंसिडर्ड अ बेसिक ह्यूमन राइट, सोसाइटी वेयर रिप्रोडक्टिव हेल्थ इज नॉट केटर्ड इन दी हॉस्पिटल सर्विसेज, द पेशेंट पर्सन डू नॉट गो टू हॉस्पिटल टू सी रिप्रोडक्टिव हेल्थ इशूज, तो फिर क्या क्या इशूज क्रिएट हो सकते हैं आपके ख्याल में? न्यूज में भी चीजें होती हैं और फिर आप खुद भी देख रहे हैं, तो आप कमेंट कीजिए प्लीज, क्या क्या हो सकते हैं पब्लिक हेल्थ इशूज रिलेटेड टू रिप्रोडक्टिव हेल्थ कॉमन? सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, ओके, इसके अलावा अबॉर्शन, ठीक है, चाइल्ड एनोमेलीज और वॉयलेंस और क्राइम में फिर वो आ जाता है, डोमेस्टिक वॉयलेंस, सेक्सुअल अब्यूज, ठीक है, वो सारी चीजें. और बाकी बिल्कुल आप लोग सही कमेंट कर रहे हैं, जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर होता है, ठीक है, वो नहीं पता, अप्रिशिएट नहीं हुआ अर्ली टाइम में, आपने उसको आइडेंटिफाई नहीं किया और फिर वो पूरे जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर में कम्युनिकेट हो कन्वर्ट हो गया, या फिर सिर्फ सेक्सुअल सेक्सुअल डिसफंक्शन के जो होते हैं ना, जो आपकी नेक्स्ट क्लास में आप करेंगे, तो वो जो सेक्सुअल डिसऑर्डर्स होते हैं उसका भी बैकग्राउंड डेवलप होने का वो यही होता है कि इनके कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं जो कि रिजॉल्व नहीं हुए होते, या फिर रिसोर्सेस की वीकनेस होती है, तो उसमें साइकोलॉजिकल डिस्कम्फर्ट की वजह से, साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट की वजह से भी बहुत सारे सेक्सुअल डिसऑर्डर्स अराइज होते हैं. ठीक है, बिल्कुल ठीक, सेक्सुअल ऑफेंसेस, ये सारी चीजें, क्योंकि जब तक हम इसको एक बेसिक ह्यूमन राइट कंसिडर नहीं करेंगे, इसके लिए स्पेसिफिक लीगल कॉन्विक्शंस नहीं होंगी, तब तक ये चीजों का रेट जो है वो ग्लोबली हाई रहेगा. अच्छा, स्टडीज ने क्या, स्टडीज शोड के दीस आर द बर्निंग इश्यूज, प्रेसिंग इश्यूज रिगार्डिंग सेक्सुअल हेल्थ, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, अनवांटेड प्रेगनेंसीज, अनसेफ अबॉर्शंस, इनफर्टिलिटी, जेंडर बेस्ड वॉयलेंस, सेक्सुअल डिसफंक्शन एंड डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ सेक्सुअल ओरिएंटेशन, ठीक है ना, बीइंग मेल फीमेल उसमें, और फिर सेक्सुअल ओरिएंटेशन मैंने अभी आपको बताया कि इट्स पर्सन ओन च्वाइस, लेकिन क्या होता है सोसाइटी में और डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, दिस इज गे, दिस इज होमोसेक्सुअल एंड दिस इज वन, और फिर क्या होता है, फिर इस चीज को फिर अब कंसील्ड किया जाता है और फिर उसकी वजह से फिर हेल्थ जो प्रैक्टिसेस हैं या हेल्थ सर्विसेस हैं उसको अप्रोच नहीं करते हैं, और फिर वो चीजें फिर और ज्यादा स्टिग्मेटाइज्ड हो रही होती हैं. ठीक है, अब ये है कि प्रेगनेंसी अनवांटेड प्रेगनेंसी है, अपनी च्वाइस नहीं है, या फिर कोअर्जन के बाद हुआ प्रेगनेंसी, तो ये एक चीज ऐसी है कि ये रिस्पेक्ट के साथ, एक ग्रेस के साथ उसको प्रैक्टिस करें तो फिर वो एक राइट है, अदरवाइज जो है वो क्राइम, और उसमें फिर वो कन्वर्ट हो जाता है और फिर उससे हेल्थ बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज होती है, और फिर उसकी अवेलेबिलिटी भी नहीं होती कि आप कहाँ से सीख करें, क्योंकि आपको तो पता ही नहीं है कि ट्रीटमेंट इसके लिए भी लेनी होती है, और वी कैन सॉर्ट आउट, तो ये चीजें कौन बताएगा, कौन करेगा, यू आर दी चैनल, ठीक है, कि आप जो है वो उसको, अगर कुछ लोग अपने विलेजेस में जाते हैं तो वहां विलेजेस में गाइड करें और अवेयरनेस क्रिएट करें और अवेलेबल रिसोर्सेस के बारे में गाइड करें कि वो क्या हो सकते हैं. चलिए नेक्स्ट, अब क्या करना चाहिए, हाउ टू इम्प्रूव रिप्रोडक्टिव हेल्थ, कुछ तो मैंने आपको क्लूज दे दिए लेकिन फिर भी आप कुछ कमेंट करें कि प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस में, प्रेजेंट रिसोर्सेस के साथ हाउ वन कैन इम्प्रूव रिप्रोडक्टिव हेल्थ, व्हाट एटलीस्ट यू कैन डू टू इम्प्रूव रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ठीक है, प्लीज शेयर इट. यस, वेरी गुड, कि अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए फर्स्ट, तो ये चीज है कि क्रिएट अवेयरनेस, अब अवेयरनेस के लिए मीडिया इज अ रिच सोर्स, कि आप मीडिया को पॉजिटिवली यूज करें, मीडिया पे भी कैंपेन्स ऑन हो सकती हैं, ठीक है, अभी तो जब से कोविड आया सारी ट्रांसफॉर्मेशन ऑनलाइन हो गई है, तो ये है मीडिया इज अ रिच सोर्स टू क्रिएट अवेयरनेस, एंड एजुकेशन इन स्कूल्स, वेरी गुड,
एजुकेशन स्टार्ट हो जानी चाहिए स्कूल टाइम से, ताकि इसके रेट को, सो डेट सेक्सुअल अब्यूज, डोमेस्टिक वायलेंस एंड इवन एजुकेटेड फैमिलीज में भी वो राइट नहीं दिया जाता रिप्रोडक्शन का, जो कि एक राइट है. तो उस राइट को आइडेंटिफाई करने के लिए एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. चाइल्ड की डेवलपमेंटल स्टेजेस में वेरी इंपॉर्टेंट कि पेरेंट का रोल क्या होना चाहिए उनकी चीजों को. हमारे यहाँ क्या होता है, इसको एक टैबू समझा जाता है कि वर्ड सेक्स इज अ टैबू, ठीक है, तो उसको यूज ही नहीं करते. तो फिर वो सारी चीजें फिर बच्चों में बहुत ज्यादा वो गैप क्रिएट कर देती हैं, कम्युनिकेशन गैप क्रिएट कर देती हैं. एंड फिर टीनेजर्स और वो फिर डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस से, वीडियोस के जरिए से या फिर दूसरे फ्रेंड्स के जरिए से जो इन्फॉर्मेशन देते हैं, वो इन्फॉर्मेशन फिर आपको पता रिलायबल नहीं होती है. तो पेरेंट्स को एजुकेट करना, टीचर को एजुकेट करना और विद स्टेजेस ऑफ लाइफ उनकी डेवलपमेंट के हिसाब से उनको नॉलेज प्रोवाइड करना, दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू इम्प्लीमेंट इन आवर सोसाइटी. ठीक है, वेरी वेरी गुड कि स्पेस देनी चाहिए चीजें डिस्कस करने के लिए. और स्पेस तो तभी होगी जब वो नॉन जजमेंटल स्पेस होगी, कि आप किसी को जज नहीं कर रहे होंगे, आप जो है वो एक ओपन स्पेस दे रहे होंगे, नॉन जजमेंटल रिस्पेक्टफुल स्पेस दे रहे होंगे, तभी वो चीजें डिस्कस हो सकती हैं. तो बीइंग अ हेल्थ प्रोफेशनल एटलीस्ट यू कैन एक्नॉलेज द इम्पोर्टेंस ऑफ इट एंड आई होप यू विल प्रोवाइड दिस स्पेस टू डिस्कस टू योर पेशेंट्स. सो लेट्स डिस्कस व्हाट वी हैव. जी, एम्पावरमेंट. एम्पावरमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वुमेन को एम्पावरमेंट की जरूरत है, ठीक है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, ओवरऑल के मीन्स इफ वेमेन इज गिवन अ रोल ऑफ होम मेकिंग, तो होम मेकिंग के साथ साथ उसको अपने राइट्स भी आइडेंटिफाई करने हैं और उन राइट्स को ठीक तरीके से यूज भी करना है. तो उसके लिए इनको अवेयरनेस होनी चाहिए. तो वेमेन एम्पावरमेंट आएगी कैसे, विथ एजुकेशन, ठीक है. तो एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट कि एजुकेशन के रिसोर्सेज होने चाहिए. अब जिस जिसके जो चैनल्स हैं, अगर कोई अपने सोशल मीडिया के थ्रू एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है, ऐसे पोस्ट शेयर कर रहे हैं जो कि कुछ अवेयरनेस को क्रिएट करे, तो डू इट. एवरी स्मॉल थिंग हैज अ बिग इम्पैक्ट इफ इफ परसिस्टेंटली फॉलोड. सही है, इसमें इम्पोर्टेंट रोल सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ एजुकेशन का है. एविडेंस डेमोन्स्ट्रेट दैट प्रोवाइडिंग डेवलपमेंटली, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट सेक्सुअल हेल्थ के आप एजुकेशन करना है, ठीक है, जो एज है उसके एज अप्रोप्रिएट आपने करना है. अगर एज अप्रोप्रिएट नहीं कर रहे तो वो भी एक क्राइम है कि फिर वो आप उसको और थ्रेटन कर रहे हैं, ठीक है. तो एज अप्रोप्रिएट और जो बच्चे की नीड है या जो पर्सन की नीड है उसके अकॉर्डिंगली आपने जो है विद सेंसिटिवली एजुकेट करना है. अमेरिकन स्कूल्स हैं ऐसे जिसमें जो है वो सेक्सुअल एजुकेशन दी जाती है एज अप्रोप्रिएट, एम्पावर करने के लिए और क्राइम रेट को कम करने के लिए. गोल ऑफ सेक्सुअल हेल्थ एजुकेशन इज टू प्रोवाइड यंग पीपल विद द नॉलेज एंड स्किल्स टू प्रमोट देयर हेल्थ एंड वेलबींग एज दे मैच्योर इनटू सेक्सुअली हेल्दी एडल्ट्स, ठीक है, ताकि अनवांटेड प्रेगनेंसीज को प्रिवेंट किया जाए, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस को एंड अबॉर्शंस. अबॉर्शन वैसे तो इलीगल है, ठीक है, लेकिन कहीं कहीं पे प्रैक्टिस हो रहे होते हैं वो. तो ये सारी जो चीजें हैं इनको केटर करने के लिए. तो एम क्या है, यंग पीपल ग्रो अप टू बी सेक्सुअली हेल्दी एडोलेसेंट्स एंड एडल्ट्स, ठीक है, विदाउट डिस्क्रिमिनेशन, विदाउट सेक्सुअल कॉन्फ्लिक्ट्स, ठीक है. रोल डिफाइन होना चाहिए. प्रोवाइड्स यूथ विद द नॉलेज स्किल्स एंड एटीट्यूड दे नीड टू प्रिवेंट HIV एंड अदर सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, डेवलप अंडरस्टैंडिंग. सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ आर इसेंशियल टू हैव रिस्पॉन्सिबल सेफ एंड सेटिस्फाइंग सेक्सुअल लाइफ, ठीक है, कोई टैबू नहीं है, ये एक इसेंशियल पार्ट है लिविंग का, सेटिस्फाइंग लिविंग का. तो ये है कि इसके बारे में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. गिव पॉजिटिव अप्रोच टू ह्यूमन सेक्सुअलिटी एंड एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कॉम्प्लेक्स फैक्टर्स दैट शेप ह्यूमन सेक्सुअल बिहेवियर. अब कॉम्प्लेक्स सेक्सुअल फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं, दैट वी हैव सीन प्रीवियसली, कि उसमें वो कल्चरल बिलीव्स हो सकते हैं, ठीक है ना, वो सेक्स से रिलेटेड, जेंडर रोल से रिलेटेड, हेल्थ सर्विसेज को अवेल करने के लिए. अभी आप देखें कि अभी भी बहुत सारी जगह पे क्या होता है कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ को नहीं केटर किया जा रहा होता. चिल्ड्रन आर डिलीवर्ड, नॉट डिलीवर्ड एट हॉस्पिटल बट एट होम बाय दाई, बाय डोमेस्टिक वर्कर्स, ठीक है, तो उनके थ्रू होता है. तो अभी भी वैक्सीनेशन उस तरह से प्रॉपर नहीं होती है. तो अभी भी बहुत सारा गैप है जो कि बेसिक एक स्ट्रक्चर है लिविंग के लिए, कि अगर आप उस चीज को फॉलो कर लें तो डिफरेंट डिसऑर्डर्स, चाहे वो सेक्सुअल डिसऑर्डर्स हों, फिजिकल डिसऑर्डर्स हों, उसको प्रिवेंट कर सकते हैं. इवन इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट बच्चों में हो रही है, डिफरेंट सिंड्रोम्स डेवलप हो रहे हैं ड्यू टू वेरियस रीजन, उसमें न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हैं, उसमें जो है वो रिसोर्सेस
की वो है कि आप सही टाइम पे सही रिसोर्स को आपने अप्रोच नहीं किया, ठीक है? तो ये वाली चीजें हैं कि प्रिवेंशन जो है वो बेटर है, क्योंकि क्योर सबकी जरूरी नहीं है कि हो, तो प्रिवेंशन ऐसा हो और हेल्थ एजुकेशन से ही होगी। सेक्सुअल हेल्थ कंसर्न्स जो है क्या क्या है, मेन मेन वो डिस्कस कर लेते हैं। सेक्सुअल हेल्थ कंसर्न्स रिलेटेड टू बॉडी इंटीग्रिटी एंड सेक्सुअल सेफ्टी, तो इस इन कंसर्न्स को केटर करने के लिए क्या करना होगा, नीड फॉर हेल्थ प्रोमोटिंग बिहेवियर्स फॉर अर्ली आइडेंटिफिकेशन ऑफ सेक्सुअल प्रॉब्लम्स, उसको आइडेंटिफाई करें। और वो आइडेंटिफाई करने के लिए एक तो एजुकेशन होगी और दूसरे रेगुलर चेकअप्स आप अवेल करें, ब्रेस्ट स्क्रीनिंग, टेस्टिकुलर सेल्फ स्कैन, ठीक है? तो ये जो है वो इसकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ को प्रोमोट करने के लिए है। नीड फॉर फ्रीडम फ्रॉम ऑल फॉर्म्स ऑफ सेक्सुअल कोअर्जन एंड सेक्सुअल वॉयलेंस इंक्लूडिंग सेक्सुअल अब्यूज, रेप और हेरेसमेंट। नीड फॉर फ्रीडम फ्रॉम बॉडी म्यूटिलेशन, एग्जाम्पल फीमेल जेनाइटल म्यूटिलेशन। और ये अब ये जो चीज है ये साइकोसिस की उसमें भी हो सकती है, और ये कल्चरल नॉर्म्स को देखते हुए भी कि बीइंग अ फीमेल इट्स सो मच डेप्रिवेशन, इट्स सो मच रिस्ट्रिक्शन, सो बेटर टू डिप्राइव्ड ऑफ फीमेल सेक्स, कि उसको ही आप म्यूटिलेट कर लो, मेल असाइनमेंट हो जाए आपकी। तो इवन इवन द पर्सन मे बी सो फ्रस्ट्रेटेड दैट द पर्सन मे डू दिस, म्यूटिलेट वन सेल्फ, वन जेनाइटेलिया। नीड फॉर फ्रीडम फ्रॉम कॉन्टेक्टिंग और ट्रांसमिटिंग सेक्शुअली ट्रांसमिटिंग इन्फेक्शन इंक्लूडिंग HIV। रिलेटेड टू जेंडर हेल्थ कंसर्न को आप कैसे इंश्योर कर सकते हैं, नीड फॉर जेंडर इक्वेलिटी सबसे पहले इम्पोर्टेंट, के इक्वल रिसोर्सेस हों दोनों के लिए, हेल्थ रिसोर्सेज, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट। नीड फॉर फ्रीडम फ्रॉम ऑल फॉर्म्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन एंड नीड फॉर रिस्पेक्ट एंड एक्सेप्टेंस ऑफ जेंडर डिफरेंसेस। सेक्सुअल ओरिएंटेशन से रिलेटेड क्या है, फ्रीडम है फ्रॉम डिस्क्रिमिनेशन बेस्ड ऑन सेक्सुअल ओरिएंटेशन, फ्रीडम टू एक्सप्रेस सेक्सुअल ओरिएंटेशन इन सेफ एंड रिस्पॉन्सिबल मैनर्स विद इन अ वैल्यूज फ्रेमवर्क दैट इज रिस्पेक्टफुल टू द राइट ऑफ अदर्स। अच्छा, इमोशनल अटैचमेंट, ठीक है, विद टाइम, ठीक है, हॉर्मोन्स डेवलप होते हैं, ठीक है, जब एट द टाइम ऑफ प्यूबर्टी हॉर्मोनल डेवलपमेंट होती है, दैट इट ऑल्सो मेक अप द इमोशंस, तो उसमें एक चेंज आता है, एक ट्रांजिशन आती है बॉडी में, तो वो इमोशनल डेवलपमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर वो सेक्सुअली इक्वली डेवलप हो रहा है, मतलब स्मूथली डेवलप हो रहा है विद स्टेजेस ऑफ लाइफ, तो इमोशनल उसकी डेवलपमेंट भी हो रही होती है, और अगर वो नहीं हो रहा होता तो फिर उससे डिफरेंट प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं और डिफरेंट डिसऑर्डर्स, इवन साइकेटिक डिसऑर्डर्स भी डेवलप हो रहे होते हैं, और सोशल और इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स भी डेवलप हो रही होती हैं, जिसमें एक्सप्लॉइटेशन है, सेक्सुअल कोअर्जन, सेक्सुअल वॉयलेंस, ठीक है, मैनिपुलेटिव रिलेशनशिप, कि जो वो वार्म होना चाहिए रिलेशनशिप का वो नहीं है, और बस ये है। इवन फ्यू पीपल कंसिडर दैट मैरिज इज ओनली टू डिवेलप सेक्सुअल रिलेशनशिप, मतलब इतनी ज्यादा इन्वायरमेंट में उस चीज का टैबू है कि सेक्सुअली आप कोई चीज को डिस्कस नहीं कर सकते हैं, ठीक है, आप ठीक तरह से डिवेलप नहीं कर सकते चीजों को, और दैट थिंग इज ओनली रिलेटेड टू मैरिज। तो कुछ लोगों के जहन में ये चीज आज भी डिवेलप हो सकती है और हो भी जाती है कि दैट मैरिज इज ओनली रिलेटेड टू सेक्सुअल रिलेशनशिप, बट इट्स ऑल अबाउट कि आप जो है उसको किस तरीके से यूज कर रहे हैं। मैरिज इज अ इमोशनल वॉर्म है, एक्सेप्टेंस है, फैमिलीज का आपस में यूनियन है, ठीक है, फिर चाइल्ड की ब्रॉटअप की प्रैक्टिसेस हैं, तो वो सारी चीजें जो हैं वो एक साथ जो है वो केटर होती नहीं है, उनको टाइम टू टाइम विथ डिफरेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस आपको वो करना होता है एजुकेट। नीड फॉर इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग च्वाइसेस और फैमिली ऑप्शन एंड लाइफ स्टाइल, ठीक है, सबकी अपनी ऑप्शन है कि उनको जो है वो कितनी एक्सटेंडेड फैमिली में ग्रो करना है, और ये है तो उसके लिए उनकी अपनी चॉइसेस होनी चाहिए, फैमिली प्लानिंग ऑप्शंस ओपन होने चाहिए, ठीक है। नीड फॉर स्किल्स सच एज डिसीजन मेकिंग, कम्युनिकेशन, असर्टिवनेस एंड नेगोशिएशन दोनों के लेवल पे होनी चाहिए, कि बीइंग अ फीमेल अब आपको तो राइट ही नहीं है कि आप अपने राइट के लिए कुछ बोल सकें, तो ऐसा नहीं है, तो ये सारी चीजें अगर केटर होंगी तो इमोशनल डेवलपमेंट स्मूथली होगी, वरना फिर इमोशनल डिसऑर्डर्स और डिसरेगुलरिटीज डेवलप होंगी, जिसमें वो थ्रेटनिंग बिहेवियर, सेल्फ हार्म, एग्रेशन। नीड फॉर रिस्पेक्टफुल एंड रिस्पॉन्सिबल एक्सप्रेशन ऑफ लव एंड डिवोर्स। सेक्सुअल हेल्थ कंसर्न्स रिलेटेड टू रिप्रोडक्शन है, मेक इन्फॉर्म्ड एंड रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस अबाउट रिप्रोडक्शन, दोनों को फ्रीडम होना चाहिए, मेल और फीमेल, कि वो बिल्कुल अपने उससे अपनी कंफर्ट के हिसाब से, अपनी चीजों के हिसाब से, अपने राइट्स को यूज करते हुए वो अपने लिए कोई भी चीज अगर चूज कर रहे हैं तो
वो चीज जो है वो निगोशिएशन के साथ हो, ऐसा नहीं हो कि कोअर्सिव हो के बस सिर्फ मेल की अथॉरिटी है या फिर उनके फैमिली मेंबर्स की अथॉरिटी है. नीड टू मेक रिस्पॉन्सिबल डिसीजन इन प्रैक्टिस रिगार्डिंग रिप्रोडक्टिव बिहेवियर रिगार्डलेस ऑफ एज सेक्स एंड मैरिटल स्टेटस एक्सेस टू रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर एक्सेस टू सेफ मदरहुड एंड प्रिवेंशन ऑफ एंड केयर फॉर इनफर्टिलिटी. ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इनफर्टिलिटी होती नहीं है लेकिन क्या होता है कि उसको इनफर्टिलिटी परसीव कर लिया जाता है. होता ये है कि उनकी कुछ हेल्थ इश्यूज होंगे जिसको नहीं केटर किया गया और फिर उसको क्या होता है खासतौर पर रूरल एरियाज में कि उसको इनफर्टाइल कंसिडर कर लिया जाता है विदाउट अवेलिंग और अप्रोचिंग अप्रोप्रिएट हेल्थ सर्विसेस. सही, सारी चीजें तो हमने डिस्कस कर ली लेकिन अब ये डिस्कस करें कि बैरियर्स क्या हो सकते हैं. बैरियर्स टू एक्सेस टू रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर सर्विसेज अभी क्या बैरियर्स हैं और आगे हो क्या सकते हैं बैरियर्स हमारी सोसाइटी को देखते हुए उसके परसेप्शन को और रिसोर्सेस को देखते हुए. मोस्ट इम्पॉर्टेंट बैरियर्स टू एक्सेस रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर बींग अ फीमेल बींग अ मेल दोनों तरीके से आप डिस्कस कर सकते हैं. जी, क्या बैरियर्स हो सकते हैं टू एक्सेस रिप्रोडक्टिव हेल्थ केयर सर्विस? यू हैव ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड. चलिए, वेरी गुड. कल्चरल बिलीव्स हो सकते हैं कि भाई ये तो कोई इशू ही नहीं है कि हम इसके लिए हेल्थ केयर के पास जाएं, ये तो अपने पर्सनल चीजें हैं या रिलीजियस इश्यूज हैं मोरल इश्यूज हैं. ठीक है, तो इसके लिए तो कहाँ जाएं, कहीं भी नहीं जा सकते. और अब इफ अ पर्सन जैसे कि एक ऐसा पर्सन है जिसको कहीं ना कोई अवेयरनेस हुई है मीडिया के थ्रू या किसी फ्रेंड के थ्रू, ठीक है, अब डेट पर्सन फील्स रिस्ट्रिक्टेड कि अब वो किसको किस तरीके से एक्सप्रेस करे कि मैं अपनी फैमिली को कैसे कन्वेंस करूं या इस तरह से अपनी जो लोग हैं जो नियरेस्ट लोग हैं उनको मैं कैसे कन्वेंस करूं कि मैं इस अपने लिए बेटर रिप्रोडक्टिव हेल्थ का ऑप्शन अवेल कर सकूं या मुझे अगर नीड है टू फॉर चेकअप तो मैं चेकअप के लिए जा सकूं. तो ये चीजों के लिए जरूरी है, ये बैरियर्स हैं. ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बैरियर्स हैं. मिसअंडरस्टैंडिंग है जो कि रिलीजन को इंडोर्स करके जो है वो मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप की जाती है जबकि हमारा रिलीजन बहुत ही ज्यादा ऐसा रिलीजन है कि वो सारी चीजों को अच्छे तरीके से देख रहा होता है, सारे हेल्थ को मेल फीमेल के राइट्स को रिस्पेक्ट वो सारी चीजें डिग्निटी. बट क्या होता है रिलीजन के नाम पे एंडोर्समेंट हो जाती है दूसरी चीजों के नाम पे जो कि क्या कहें ये भी एक डिबेट है. तो इस तरह की चीजें हैं, ये बैरियर्स हैं हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट. ठीक है, डॉक्टर की कैरेक्टरिस्टिक से अब तो कोई फीमेल डॉक्टर नहीं अवेलेबल है. ठीक है, वो जो अर्बन एरिया रूरल एरिया है रूरल सेटिंग है वहां पे कोई फीमेल डॉक्टर अवेलेबल नहीं है लेडी डॉक्टर के जिसको आप जाके सीक करें और फैमिली इज नॉट विलिंग के किसी मेल को अप्रोच किया जाए तो ये एक इनहिबिशन आ सकती है. और वाइस वर्सा हो सकता है कि मेल को अगर वो है तो फिर फीमेल डॉक्टर है अवेलेबल और मेल डॉक्टर नहीं है तो ये रीजंस हो सकते हैं. एज रिलेटेड फैक्टर्स हो सकते हैं कि अब वो एज का डिफरेंस आ गया अब इससे कैसे डिस्कस किया जाए तो ये एक बैरियर है. सिवियरिटी ऑफ सेक्शुअल प्रॉब्लम्स कि सिवियरिटी अभी इतनी ज्यादा ही नहीं है तो इसलिए वो बैरियर है कि अभी काम चल रहा है. अब वो ब्रेस्ट सीए भी हो सकता है कि ब्रेस्ट लम की अवेयरनेस नहीं है कि ब्रेस्ट लम एकदम से डेवलप होता है और फिर वो प्रोग्रेस करता है उसके लिए फॉरन चेकअप की नीड होती है. तो ये सारी चीजें पहले से क्लियर नहीं है और ये भी बैरियर है कि लैक ऑफ एजुकेशन लैक ऑफ अवेयरनेस. साइको सोशल फैक्टर्स हो सकते हैं, शेम है कि ये भी कोई इशू है डिस्कस करने वाला, ये तो टैबू है शुरू से यही देखा है कि इस पे तो कोई डिस्कस ही नहीं करना है. अब मैं कैसे जा करके एक बिल्कुल अननोन अनफेमिलियर डॉक्टर से ये चीजें डिस्कस कर लूँ. तो ये बैरियर्स हैं कि शेम एम्बेरसमेंट फेयर कि फिर कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए फिर इस तरह की चीज के मतलब रिपोर्ट नॉर्म सही आएंगी नहीं आएंगी या रिपोर्ट्स जो है वो रिलायबल है भी नहीं है. ठीक है, ऐसा भी होता है कि इसके भी डॉक्टर्स होते हैं. लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ डिफरेंट कॉन्ट्रासेप्टिव्स एंड अदर सेक्सुअली रिप्रोडक्टिव हेल्थ कमोडिटीज. ठीक है, लिमिटेड कमोडिटीज हैं रूरल में तो स्पेशली बहुत लिमिटेड हैं जो, और इधर भी जो हैं फिर उसके बारे में भी ये है कि अप्रोच उसको करना फाइनेंशियल कॉस्ट इंडिविजुअल एम्पावरमेंट एंड च्वाइस इंडिविजुअल को खुद एम्पावरमेंट नहीं है उसको कहीं और से इंडोर्स हो रही है या तो पार्टनर इंडोर्स कर रहा है या फैमिली इंडोर्स कर रही है. सोशल स्टिग्मा, ठीक है, अगर सेक्सुअल ओरिएंटेशन है तो उस पर सोशल स्टिग्मा है या फिर जेंडर आइडेंटिटी का इशू है तो उस पर स्टिग्मा है कि अब इसको कैसे डिस्कस किया जाए लोग क्या कहेंगे. तो ये सारे जो हैं वो बैरियर्स हैं जो कि मोस्ट स्टडीड बैरियर्स हैं. अच्छा, कंक्लूजन क्या है?
इसको अगर हम कंक्लूड करें, इसके बाद फिर मैं आपके क्वेश्चंस चैट बॉक्स से मैं लूंगी। अभी इसको कंक्लूड करें तो जो हमने डिस्कस किया था कि एक तो सबसे पहले अवेयरनेस होनी चाहिए, लिटरेसी रेट को कम होना चाहिए। अब अवेयरनेस जो है वो डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस को इन्वॉल्व करके हो सकती है, जैसे कि अगर स्कूल गोइंग है तो स्कूलों में टीचर्स को एजुकेट किया जाए कि कैसे एज अप्रोप्रिएट जो है वो आप एजुकेट करें स्टूडेंट्स को डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएटनेस के साथ, ठीक है, ये हो सकता है। दूसरा पेरेंट्स को गाइड करने की जरूरत है, ठीक है। फिर दूसरा मेन और वुमेन को इंडिविजुअली जो है वो सेमिनार्स और अवेयरनेस प्रोग्राम्स थ्रू मीडिया और उस तरह की चीजें जहाँ पे वो होते हैं या जिन लोगों की वो बात समझते हैं, जैसे हमारे यहाँ जो है वो बातें किसकी समझते हैं, रिलीजियस हीलर्स की, फेथ हीलर्स की समझते हैं, तो उनके साथ कोलेबोरेशन की जाती है कि वो एजुकेट करें इस तरीके से, ठीक है। अच्छे फेथ हीलर्स भी होते हैं जिनका काम सिर्फ ब्लैक मनी जनरेट करना नहीं होता, दे आर कंसर्न्ड अबाउट हेल्थ इश्यूज। तो ये है कि उनको कम्युनिटी में हम लुक कर सकते हैं कि कौन से लोग हमारे लिए चैनल बन सकते हैं एजुकेट करने का, तो इस पे काम हो सकता है। इस पे आप रिसर्च भी कर सकते हैं और इस पे सर्वे, शॉर्ट सर्वे भी कर सकते हैं, और इवन खुद भी आप उस आप वॉलंटियर कर सकते हैं खुद को कि आप एजुकेशन प्रोवाइड करें उन एनजीओ के साथ जो एक्चुअली इस पे काम कर रही हैं, ठीक है। तो पहले खुद अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करें कि आप फिर उस चीजों को ट्रांसमिट कर सकें। इफेक्टिव एजुकेशनल सपोर्ट प्रोग्राम्स आर नीडेड फॉर रेजिंग द अवेयरनेस एंड क्लेरिफाइंग मिथ्स और मिसकंसेप्शन। मिथ्स और मिसकंसेप्शन को क्लेरिफाई करना बहुत जरूरी है। अगर ये क्लेरिफाई नहीं होंगे तो आप किसी को कितना भी एजुकेट कर ले फायदा। रिसेप्शन, रिपोर्टिंग ऑफ अब्यूज एंड वायलेंस, मतलब इतनी फ्रीडम हो के रिपोर्ट भी कर सकें कि सोसाइटी उसको स्टिग्मेटाइज ना करे और उसको हेल्प प्रोवाइड करे। कल्चरल शिफ्ट दैट एक्सेप्ट्स डाइवर्सिटी बी मोर ओपन एंड प्रोमोट्स, ठीक है। कल्चरल शिफ्ट होना चाहिए, क्या शिफ्ट होना चाहिए कल्चर में कि वो ऐसा होना चाहिए जो एक्सेप्ट करे डाइवर्सिटी, व्यू ऑफ सेक्सुअल रिलेशनशिप एंड सेक्सुअल हेल्थ बेस्ड ऑन इक्विटी एंड रिस्पेक्ट, चैलेंजेस जेंडर स्टीरियोटाइप्स एंड रीइंफोर्सेस द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल पीपल फॉर प्रोटेक्टिंग सेक्सुअल हेल्थ, ठीक है। इट्स अ पब्लिक हेल्थ इश्यू। एक्सेस मेडिकल केयर, सोशल नॉर्म्स, एजुकेशनल अटेनमेंट, एज, इनकम, जियोग्राफिक लोकेशन, इंश्योरेंस स्टेटस, सेक्सुअल ओरिएंटेशन एंड डिपेंडेंसी ऑन अल्कोहल और अदर ड्रग्स, दीज आर द फैक्टर्स दैट शुड बी एड्रेस्ड because these are the determinants and key to reduce health disparities and improve the health, ठीक है। अब ये सारे जो फैक्टर देखेंगे तो बहुत सारे मॉडिफाइबल फैक्टर्स हैं जिसको ठीक करने से रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे ओवरऑल अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा। इट इज पिवोटल टू एजुकेट फ्यूचर फिजिशियंस, यू आर द फ्यूचर फिजिशियंस, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट टू बी एजुकेटेड अबाउट दीज सोशल सोशल डिटर्मिनेंट सो दैट दे कैन वर्क टू गेट टू मिटिगेट so that you can work to mitigate the resulting disparities and thereby improve the health of your patients and your community. See, I'm sharing with you a paper. It was published in 2018 in Medical Education Portal. It's American-based study. In this study, it's an interventional study on a second-year medical student. Its title is Let's Talk About Sex, the Social Determinants of Sexual and Reproductive Health. तो इन इस स्टडी में क्या किया था इन्होंने, इस स्टडी में इन्होंने इंटरवेंशन जो की थी वो एजुकेशन की थी, कि बेसिकली मॉड्यूल होता था रिप्रोडक्टिव हेल्थ का, एंड इन दैट मॉड्यूल उन्होंने सारी टर्मिनोलॉजीज वगैरह और एनाटमी और वो सारी चीजें उनको पता थी, तो उसी के साथ उन्होंने कोलेबोरेशन में 2 आवर का एक सेशन रखा, ग्रुप सेशन, जिसमें इन्होंने क्या किया, 1 आवर उन्होंने एलोकेट किया जिसमें प्रेजेंटेशन दी और इस तरह के सारे इश्यूज पे बात की, एंड जो सेकेंड आवर था, जो कि फॉलोइंग सेकेंड आवर था, उसमें उन्होंने पैनल पैनल बनाया था और उस पैनल में उन्होंने रियल पेशेंट्स बुलाए थे, रियल पेशेंट्स बुलाए थे जो कि जो उनके टीचर्स थे उन्हीं के पेशेंट्स थे वो, और उनके अपने अपने कुछ स्पेसिफिक इश्यूज थे। एक का इशू उसमें था कि कोई रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसऑर्डर हो गया था, एक का इशू ये था कि उसकी सेक्सुअल डिसफंक्शन था, और एक का जो है वो जेंडर आइडेंटिटी पे था इशू के, द पर्सन वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद द एलोकेटेड जेंडर जो सोसाइटी ने उसके लिए असाइन किया था एज पर द ग्रांटेड सेक्स, तो पर्सन वॉज नॉट सेटिस्फाइड, तो फिर वो उसको सेक्स
रीअसाइनमेंट सर्जरीज होती हैं उसके लिए स्पेसिफिक पेशेंट्स के लिए जो कि बिल्कुल इस क्राइटेरिया पर फिट होते हैं। तो ये तीन तरह के पेशेंट्स थे और उनसे जो है फिर डिस्कस किया गया था कि क्या सोसाइटी डिस्क्रिमिनेशन, कितनी मुश्किल हुई हेल्थ सर्विसेज को सीक करने में, कितना ओपन था आपको बात करना, आप कितने कॉन्फिडेंट थे उस पर बात करने के लिए। तो ये सारी चीजें जब उन्होंने स्टूडेंट्स ने देखी, प्रेजेंटेशन अटेंड की, उनसे बात करके देखा, तो उनमें कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ। तो 87% ने उसके उसको गुड सेशन जो है वो मार्क किया और उसे सेटिस्फाई हुए कि इस तरह के सेशन से उनमें कॉन्फिडेंस आया है टू एटलीस्ट टॉक अबाउट सेक्स, टू एटलीस्ट टॉक अबाउट सेक्स रिलेटेड इश्यूज एंड टू एटलीस्ट हेल्प देम इन देयर वे। तो ये चीज थी, इम्पोर्टेंट थी और अच्छा था। इससे रिलेटेड हम जो है वो डिफरेंट स्टडीज कर भी सकते हैं और इससे रिलेटेड वर्कशॉप और सेमिनार्स भी अरेंज कर सकते हैं अप टू योर इंटरेस्ट, ठीक है, एंड अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेस। तो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर। नाउ कम टू योर क्वेश्चंस। जी मैडम, एंड करें? कितना टाइम कितना है अभी? 1 बज गया मैडम, जैसे आप बोले। 1 बज गए हैं, बस रुक जाए, मैं देख लेती हूँ उनके कुछ जी जी क्वेश्चंस हैं अगर तो वो देख लेते हैं। ठीक है, मोस्टली क्वेश्चंस तो आपके एड्रेस हो चुके हैं, बाकी जो जेंडर आइडेंटिटी और जेंडर डिसऑर्डर से रिलेटेड है वो अब नेक्स्ट क्लास में जब आपके सेक्सुअल डिसऑर्डर्स डिस्कस होंगे तो देन आपकी मे बी उसी से आपकी क्वेश्चन का आंसर हो जाए। ठीक है, थैंक यू, अल्लाह हाफिज। ओके मैडम।